नमस्कार दोस्तों। YouTube के चैनल ट्रू इंडियन पे आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको हिचकी को ठीक करने के कुछ आयुर्वेदिक उपाय बताएंगे। सबसे पहले बहेड़े का पाउडर। करीब 1 ग्राम बहेड़े का पाउडर लें और इसे दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी के साथ लें। अब दूसरा उपाय, काली मिर्च के पाउडर से करीब 500 मिलीग्राम से 1 ग्राम काली मिर्च का पाउडर दिन में 2 से 3 बार विशेष रूप से भोजन के बाद गर्म पानी के साथ लें। अब मयूर चंद्रिका भस्म से उपाय, करीब 250 मिलीग्राम की मात्रा को दिन में 3 से 4 बार शहद के साथ लें। अब शंखवटी से उपाय, 2 गोलियां गर्म पानी के साथ दिन में 2 से 3 बार लें। अब सूत शेखर रस से उपाय, करीब 250 मिलीग्राम की मात्रा को दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी के साथ लें। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अब हम जल्दी ही किसी और बीमारी के साथ आपके पास आएंगे। तब तक के लिए आप लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।